खाना खा। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ब्यूटीफुल लाइफ। तो आप लोग देखें यहाँ पे कितने प्यारे बर्ड्स हैं। तो अब मैं इनके कलेक्ट करूँगी बर्ड फेदर। तो सिल्वर फीजेंट का है। ये कितना क्यूट है। मैं इसको पकड़ लूँ। मुझे एक बर्ड फेदर मिला तो मैं कलेक्ट कर लेती हूँ। बहुत डरती है। ब्यूटीफुल। हेलो, आपके पर बहुत प्यारे हैं। आप बहुत प्यारे। आप मेरे पास आओगे? आओ ना प्लीज, आप मेरे पास आओ ना। बर्ड अरीना बिहाइंड मी। वाओ वाओ, ये कितना प्यारा है। मैं इसको तोड़ के अंदर चले जाऊंगी इसके पास। So beautiful. ब्यूटीफुल लाइफ में तो ब्यूटीफुल ही लग रहा है। आइए चलते हैं। ऊपर तो क्रो भी बैठे हुए हैं। वाह कितने, वाह इट्स वेरी बिग। और ये जाली, मतलब इसको क्या हुआ है? आउच। जिस तरह लग रहा है किसी ने इसको तोड़ा होगा, मतलब किसी ने हमला इसका क्रश किया होगा। जैसा लग रहा है राइन ने ना किया हो, लाइन ने। तो हम चलते हैं दूसरी साइड। तो हम दूसरी साइड जाते हैं। मुझे बहुत मजा आ रहा है ऐसा करते। वाह, मुझे यहाँ पर एक फेदर मिला है। मुझे एक फेदर मिला है, पर ये अच्छा। वाह, आप लोग यहाँ देख रहे हैं, ये भी बिग फेदर है, पर इसके, वाह ये तो बहुत ही बिग फेदर, पर इसके वो फेदर्स नहीं है। वाह कितना प्यारा है। हाँ बहुत क्यूट है। इसको मैं कलेक्ट कर लेती हूँ बैग में। बहुत ही सॉफ्ट है। मैं इसको कलेक्ट करती हूँ। वाओ, मुझे बिग फेदर मिल गया। वाओ वाओ, इट्स सो ब्यूटीफुल। वाओ, ये कितना ब्यूटीफुल है। ये तो दो है। ये तो बोल रहे हैं। मैं जल्दी से निकला। वाह, मुझे एक और फेदर मिला है। ये कितना क्यूट फेदर है। इसको मैं कलेक्ट कर लेती हूँ इसमें। अब आगे चलती हूँ मैं। क्या, वाओ इट्स सो ब्यूटीफुल। मैं ये भी ले लेती हूँ। पकड़ा ही नहीं जा रहा, किस तरह पकड़ूं? पकड़ लूंगी, पकड़ लिया। वाओ इट्स सो ब्यूटीफुल। ऐसा लग रहा है किसी कैट की
आई हैं। वाओ, ये तो मेरे पास आ रहा है। वाओ, मुझे एक और मिला। एक और मिला। जहाँ भी हम जा रहे तो ये हमारे साथ साथ आ रहे हैं। तो हम चलते हैं उस तरफ। वाओ, इट्स सो बिग, इट्स सो बिग, इट्स सो ब्यूटीफुल। अभी हम जाएंगे तो ये हमारे साथ साथ आ रहे हैं। चलो हम चलते हैं। ये देखिए हमारे पास आ गया। वाओ, ये तो मेरे पाँव के पास है, मेरे शू के पास। देख रहे मेरे शू को। वाओ, और भी आ रहे मेरे पास, वो भी मुझे देखने। चलो मैं चलती हूँ, मेरे पीछे आएंगे। वाह, मुझे एक और फेदर मिला, पर ये अच्छा नहीं। वाह, कितना प्यारा फेदर है। इसको मैं कैरी कर लेती हूँ बैग में। मैं इसको बैग में रख देती हूँ। It's so cute. आप लोग यहाँ नीचे देख रहे हैं, यहाँ पे बहुत बिग फेदर है। वाह, इट्स सो ब्यूटीफुल। ये कितना प्यारा है। मेरे पास दो है। ये बहुत सॉफ्ट है। वाह, ये बहुत प्यारा है। उधर कितना प्यारा है, वहाँ पे इतना बिग फेदर है वहाँ नीचे। हाँ, ये बहुत सॉफ्ट। I love him. ये कितने प्यारे हैं। काश ये मेरे पास होते। हाँ। ओ, ये वाइट कलर का भी है। हाँ, ये बहुत ब्यूटीफुल।